कितना भी पुराना गले में खांसी हो या फिर गला दर्द कर रहा है तो एक बार ये उपाय जरूर करना। सबसे पहले आपको 10 सेकंड के लिए गैस पर चम्मच गरम कर देना है। गरम करने के बाद में थोड़ा सा शहद, थोड़ा सा काला नमक और थोड़ी सी काली मिर्चें डाल देनी है आपको। ये डालने के बाद में आपको अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद में आपको रोज थोड़ा थोड़ा इसको चाट लेना है। इससे चाटने से आपका खांसी और जुकाम हमेशा के लिए चला जाएगा। तो जल्दी से शेयर कर दो उन लोगों को जिनको खांसी जुकाम बहुत है, क्योंकि अभी सर्दी का टाइम चल रहा है। और मेरे को फॉलो जरूर करना।